तो व्हाट्सअप एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, बढ़िया से होंगे। आज हम बात करेंगे एक ऐसे पीसी की जो आपके बजट में फिट हो, पॉकेट फ्रेंडली हो और गेमिंग एडिटिंग पीसी हो। ठीक है, तो आजकल क्या हो रहा है ना, आजकल का वीडियो एडिटिंग का ज़माना है। ठीक है, वीडियो एडिटिंग के बाद क्रेज़ बहुत तेज़ है, तो इसके चलते मैंने एक पीसी बिल्ड किया है जो सामने आपको दिख ही होगा स्क्रीन पर। मैंने जो इस पीसी को बिल्ड किया है, देखते हैं कि इसमें क्या क्या कंपोनेंट लगे हैं, क्या क्या सामान लगा है और क्या कितना प्राइस का है। तो सबसे पहले देखते हैं कैबिनेट में। कैबिनेट ANT की तरफ से आने वाला eSports ICE 310 MT, जिसमें 3 फैन दिया गया है। 180 का 2 फैन है RGB वाला और 120 mm का 1 फैन है और पावर बटन 2 दिया गया है। एक रीसेट बटन है, एक पावर बटन है और USB 3.0 एक दिया गया है, दो USB 2.0 दिया गया है और एक माइक के लिए है और एक ऑडियो पोर्ट है। नंबर 2, XPG की तरफ से आने वाला ADATA गेमिंग D30 DDR4 8GB रैम इस पर्टिकुलर बिल्ड में यूज़ हो रहा है। तो इसका स्पीड रेंज रहता है 2666 मेगाहर्ट्ज़ टू अप टू 4600 तक पहुंच जाता है ये मेगाहर्ट्ज़ तक। तो ये काफ़ी अच्छा यूज़फुल है, मतलब ये काफ़ी लोग यूज़ करते हैं और थोड़ा बहुत लाइटिंग भी देता है, ये अच्छा दिखता है पूरा। और तीसरे नंबर पे आता है Seagate की तरफ से आया हुआ Barracuda 1 TB हार्ड ड्राइव, जो चलता है उसका फैन 7200 RPM पे और इसका कैशे मेमोरी दिया गया है 64 MB तक। तो काफ़ी अच्छे रहने वाला है ये भी। और हमारे पीसी को और थोड़ा पावरफुल करने के लिए हम ये XPG की तरफ से आने वाला ADATA गेमिंग X ये SSD यूज़ कर रहे हैं, M.2 SSD जो रहता है 256 GB। ये भी काफ़ी स्पीड देता है, मतलब SSD लगाना तो क्या भैया, मतलब लग ही जाएंगे वो स्पीड पूरा। और पावर सप्लाई हम यूज़ करेंगे NT eSports की तरफ से फिर से आने वाला BS600L 600 वाट की है। ये इस बिल्ड के लिए सफिशिएंट है, बहुत है ये इसके बिल्ड के लिए। और मदरबोर्ड हम यूज़ करेंगे इस पर्टिकुलर बिल्ड में, तो ये MSI का तरफ से आने वाला B450M Pro VDH Max, जिसमें 4 ROM स्लॉट हैं और एक SSD स्लॉट है, जो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। और भैया फाइनली आता है अपना, जो इसके बिना तो काम ही ना चले, ये तो मेन ही चीज़ है, मतलब प्रोसेसर हम यूज़ कर रहे हैं AMD की तरफ से आने वाला AMD 5600G, जिसमें 6 कोर 12 थ्रेड है और इसमें 90 MB का कैशे मेमोरी दिया गया है। इसका बेस क्लॉक स्पीड है 3.9 GHz, मैक्स बूट क्लॉक है इसका अप टू 4.4 GHz तक पहुंच जाता है ये। और AMD ग्राफिक्स है, जिसकी वजह से आपको ग्राफिकल लगाने की ज़रूरत नहीं। नॉर्मल आप GTA 5 अपना हो गया, नीड फॉर स्पीड, आप अब आराम से अपना 30-40 FPS तक आराम से चला सकता है ये। और वीडियो एडिटिंग क्या है, वीडियो एडिटिंग एकदम मक्खन चलाता है। सो फाइनली हम इसमें मॉनिटर लगा रहे हैं। मॉनिटर आती है अपना BenQ की तरफ से आने वाला GW2480, जिसमें 24 इंच का रहता है, 180p रेजोल्यूशन रहता है और 60 हर्ट्ज में IPS पैनल के साथ आता है। अल्ट्रा स्लिम बेजल्स रहते हैं इसके, मतलब चिन्ह इतने मज़ेदार कि नहीं, मतलब दिखता ही नहीं कि बेजल्स हैं बोल के। और फ्लिकर फ्री है, जो आपके काम को रुकेगा नहीं, मतलब गेमिंग में भी आराम से 60 हर्ट्ज पे आराम से खेल सकता है ये। तो कुछ ऐसी थी कहानी 55,000 के अंदर एक पीसी। ठीक है, तो इसे अपना बिल्ड कह सकते हो। तो अच्छा लगा तो लाइक कर दो यार, ये तो है। और थैंक्स फॉर वॉचिंग।